हाय गाइस, तो आज हम लोग बनाने जा रहे हैं मैगी। और अगर आप लोग इसी रेसिपी से मैगी बनाएंगे तो डेफिनेटली यू विल लव इट। तो सबसे पहले हमें अनियन, गार्लिक, चिली ये सब चीज़ों को कट कर लेना है और तेल में इन सभी चीज़ों को डाल देना है। देन वी विल फ्राई इट एंड उसके बाद थोड़ा सा फ्राई हो जाने के बाद हम लोग डालेंगे इसमें कुछ बेसिक मसाले। उसके बाद उसे फ्राई कर लेने के बाद हम लोग डालेंगे टोमेटो केचप एंड देन वी विल ऐड सम वाटर। सो वाटर को थोड़ा सा बॉईल कर लेना है ताकि उसमें अच्छे से वो आ जाए। उसके बाद हम लोग थोड़ा सा बॉईल करने के बाद डालेंगे मैगी और मैगी को हमें अच्छे से कवर करके कुक कर लेना है। सो आवर मैगी इज रेडी। सो एंजॉय इट। थैंक यू, बाय। बातों बातों में ही ख्वाबों ख्वाबों में ही मेरे करीब है तू।